दोस्तों, हम आ रखे हैं अभी टिहरी झील के पास। ये बहुत बड़ी झील है, एशिया की 2 नंबर झील। बहुत बड़ी झील है, एशिया की 2 नंबर। बहुत ही सुंदर नज़ारा। झील में कुछ मच्छियां भी आनंद लेती हुई है। ये मुकेश नोटियाल जी झील का निरीक्षण करते हुए। ये मच्छी है जो ये बूंद बूंद से टपक रहे हैं। ये मच्छी छलांग मार रही है, खेल रही है अभी।